सो ये है वन ऑफ द बेस्ट ह्यूमिडिफायर्स ऑफ ऑल द टाइम। क्यों ऐसा बोल रहा हूँ मैं, इसके फीचर्स बताता हूँ। पहला तो इसका ये एंटी ग्रेविटी जो पीस बहुत सही दिखता है। ये लाइट्स फ्लिकर करते ऊपर वाले, तो उससे ह्यूमन आई को ये एज अ ऊपर जाते हुए दिखता है ये वाटर। सेकंड है ये ह्यूमिडिफायर, नॉर्मल ह्यूमिडिफायर है। थर्ड है इसकी ये क्लॉक, एंड फोर्थ है ये इसका टाइप सी पोर्ट जो बाकी ह्यूमिडिफायर्स में नहीं दिखता है। ये बहुत सही दिखता है टेबल पे। अगर आपको टेबल के लिए एक शो पीस चाहिए और ह्यूमिडिफायर भी चाहिए उसके साथ, तो ये बेस्ट है। बट आप एक चीज बिल्कुल फ्रीली यूज कर सकते हो, वो है वो फॉलो बटन। तो प्रेस दैट फॉलो बटन एंड आई विल कैच यू गाइस इन द नेक्स्ट वन।